तो गाइस आज सुबह जैसे ही मैं सोकर उठता हूँ मेरे मन में ख्याल आता है कि लेकिन यहाँ पर ये क्या है, भसड़ मची है यार। फाइट को इग्नोर करके हम लोग आ जाते हैं छत पर, और छत पर यार क्या ही तो मस्त मौसम लग रहा था यार। लेकिन ये खुशी ज़्यादा देर तक नहीं थी और बारिश आ जाती है यहाँ पर, तो हमें फटाफट से नीचे भागना पड़ता है। तो गाइस यहाँ पर देखो तीनों के तीनों बिल्लियाँ सोई हुई है, मतलब 2 बिल्ली है बस। तो गाइज आज हमारा कुछ ऑनलाइन सामान आया हुआ था, लेकिन हमें तो कुछ आइडिया नहीं था कि भाई क्या ऑर्डर किया था हम, और फटाफट से अपने 80,000 के पर्स से पैसे निकाल के पेमेंट कर देते हैं अब हम। और सामान रिसीव करने के बाद हम चले बहारों में, गुनगुनाती राहों में, धड़कने भी तेज। तो गाइज पैकेट के अंदर क्या है ये जानने के लिए मिलते हैं अपन कल के ब्लॉग में।